नमस्कार दोस्तों, तैयारी ऑन यूट्यूब में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस चैनल में परसेंटेज टॉपिक पर अलग अलग प्रश्नों के लिए ट्रिक बताए गए हैं, उनको भी देखें। दोस्तों, अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए कुछ ट्रिक जानते हैं परसेंटेज में। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट है कि पहला नंबर कि यदि किसी मशीन का वर्तमान मूल्य, ठीक है, मशीन का कोई, मान लीजिए कोई किसी प्रकार कोई मशीन है, ठीक है, उसका वर्तमान कीमत मान लीजिए क्या है, मशीन का वर्तमान कीमत क्या है, माने पी, ठीक है। तो इसके अवमूल्यन की दर, अवमूल्यन का मतलब हो रहा है यहाँ पर उसका जो रेट जो होता है हर साल घटने का दे रखा है, ठीक है, परसेंटेज जो दर है वो दे रखा है, ठीक है। अवमूल्यन, मूल्य में मूल्य का घटना, ठीक है, मूल्य कितना परसेंट से घट रहा है हर साल वो दे रखा है, वो दर दे रखा है। तो दर क्या है, अवमूल्यन दर दे रखा है, क्या है, R1%, R2%, R3% वार्षिक में है, ठीक है। तो 3 वर्ष बाद मशीन का मूल्य क्या होगा, ठीक है, 3 वर्ष बाद मशीन का मूल्य, ठीक है। तो इसको कैसे निकालेंगे, तो जो भी वर्तमान जो मूल्य है, ठीक है, 3 वर्ष बाद, जब भी बाद बोला जाएगा तो यहाँ पर गुना होगा, जो यानी कहने का मतलब यहाँ पर 1 - R1/100 फॉर्म में रहेगा, ठीक है। यानी पी के साथ गुना फॉर्म में ये सब टर्म सब जुड़ा रहेगा, ठीक है। 1 - R2/100, ठीक है, 1 - R3/100, जब बाद वाला टर्म आएगा तब। या 3 वर्ष बाद बोला, ये पहला साल का है R1, ये दूसरा साल का, ये तीसरा साल का, ठीक है, जैसा 3 ठो बना, ठीक है। और यहाँ पर मान लीजिए रहता क्वेश्चन की, बताइए कि 3 वर्ष पहले क्या मूल्य था इसका, 3 वर्ष पहले मशीन का मूल्य क्या होगा, ये क्या हुआ होगा, ठीक है। तो जब पहले की बात करेंगे, ठीक है, वर्तमान से, वर्तमान वाला जो भी मूल्य है, अगर बाद वाले में बात करेंगे तो क्या करेंगे, जो मूल्य है वर्तमान का, वर्तमान का कुछ भी मान लीजिए मूल्य है, वर्तमान का घर है, ठीक है, वर्तमान का पोजीशन है, ठीक है, वर्तमान का मूल्य है। तो बाद वाला जब पूछेगा तो इधर टर्म से गुना होगा, लेकिन जब इधर पहले वाला पूछेगा तो यहाँ क्या करेंगे, तो यहाँ पर जो भी पी है उसको बट्टा के नीचे आएगा सब, ठीक है। यहाँ गुना में रहेगा, ये बट्टा का नीचे रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अवमूल्यन हो रहा है 3 वर्ष का, 3 वर्ष पहले मशीन का मूल्य क्या होगा, तो यहाँ पर P/1 - R1/100, 1 - R2/100, 1 - R3/100 होगा। माना किसी शहर का वर्तमान जनसंख्या, ठीक है, किसी शहर का वर्तमान जनसंख्या क्या मान रहे, पी, ठीक है। इसमें पहले, दूसरे और तीसरे वर्ष, ठीक है, पहले, दूसरे, तीसरे वर्ष क्रमशः R1%, R2%, R3% की क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, ठीक है, होती है। तो 3 वर्ष बाद, 3 वर्ष बाद जनसंख्या क्या होगा उस शहर का,
तो देखिए यहाँ पर बाद का निकालने वाला है, तो जाहिर सी बात है पी के साथ क्या होगा, ये सब टर्म का ये तो वृद्धि हो रहा, तो यहाँ प्लस R1/100, 1 प्लस R2/100, 1 प्लस R3/100, ये सब गुणांक के साथ है। ठीक है, तो इतना होगी। ठीक है, 3 वर्ष बाद। ठीक है, और 3 वर्ष बाद ये होगी दूसरा कॉन्सेप्ट है कि अगर किसी शहर की जनसंख्या क्या है, पी है। ठीक है, जनसंख्या क्या है, शहर की पी है। ठीक है, और R% की वार्षिक दर से बढ़ती है। ठीक है, शहर का जनसंख्या किस दर से बढ़ रही है, तो R%। ऐसा नहीं है कि पहला साल R% बढ़ा, दूसरा साल R2% बढ़ा, तीसरा साल R3% से बढ़ा। यहाँ पर क्या है, जो शहर का जनसंख्या का बढ़ने का जो हर साल क्रम है वो R% का एक कांस्टेंट दर देकर बढ़ रहा है। ठीक है, उस शहर का जनसंख्या। ठीक है, तो n वर्ष बाद जनसंख्या क्या होगा, तो यहाँ बात पूछा है। ठीक है, वो भी n वर्ष, तो यहाँ पे कितना होगा, p ब्रैकेट में 1 प्लस R/100 का पावर में n होगा। यहाँ पे n क्यों है, क्योंकि n वर्ष बाद है। यहाँ पर एक टर्म लिखे, फिर एक टर्म और लिखे, तो 2 हुआ, 3 हुआ, इस तरह n टाइम्स तक जाएगा। ठीक है, तो जाहिर सी बात है सबका बेस तो नीचे वाला सेम ही रहेगा, तो यहाँ n होना चाहिए। ठीक है, तो n वर्ष बाद सारे जनसंख्या क्या होगा, n वर्ष पूर्व क्या होगा, पूर्व या पहले। ठीक है, जनसंख्या क्या होगा, p/1 प्लस R/100 के पावर में n।